ये बेली विलेज का एक मिनीचर ट्रेन। और बेली विलेज देखो कुछ ऐसा है। इस ट्रेन से आप लोग पूरा बेली विलेज एक्सप्लोर कर सकते हैं। बट अभी बैड लक ये है कि मिनिमम ऑफ 20 एडल्ट्स आर नीडेड टू स्टार्ट द राइड। और टिकट का रेट भी ये देखो बहुत ही सस्ता है। कुछ ऐसा है इस ट्रेन का अंदर का इंजन का व्यू देखो। और बहुत ही क्यूट है यार ये ट्रेन, बहुत ही ज़्यादा क्यूट है।